तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 लाख के पीसी बिल्ड के बारे में, जो कि हमारे ओमकार भाई ने बिल्ड कराया है। और ओमकार भाई आप कहाँ से हो? गोवा से। और मतलब सर गोवा से आए हैं भाई, ठीक है। और लव भाई बताइए इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज। i5 13 जनरेशन दिया, B6 760 सीरीज का इनको बोर्ड दिया, Asus Prime सीरीज 16GB × 2 Corsair Vengeance 8GB रैम दी है, 3200 मेगाहर्ट्ज 1 TB SSD एंड T स्पोर्ट्स की है भाई। इसकी स्पीड मतलब रीड राइट स्पीड सैमसंग से भी काफी बेटर है, आप चेक कर सकते हो ऑनलाइन। ग्राफिक कार्ड RTX 3060 Ti दिया है, NZXT का कैबिनेट है, H5 Flow RGB 240 mm डिपकूल का लिक्विड कूलर दिया, 650 वॉट्स का डिपकूल SMP है, 80+ ब्रॉन्ज।